बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज बार जाए थर सारा ओडिशा कोल्ड वेव येलो वार्निंग जारी कला पानीपाग विभाग सेपटे आसूची भयंकर भूकंप सुनामी नहीं हाई अलर्ट एपटे 12 पर बंगोपसागर पुणी एक लघुचाप बढ़ुची भय जाना डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मान भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपने आम ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुंते पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज प्रबल शीत थरुची सारा ओडिशा आहरी 3 दिन पर्यंत शीत लहरी बा कोल्ड वेव जारी रहिबो हाई अलर्ट उत्तर पश्चिम दिगरू प्रभावित होता थंडा शुष्क वायु प्रभाव में आसंता 12 तारिख जाए शीत लहरी जारी रहिबो एने आसंता 48 घंटा पर्यंत 7 जिला झारसुगुड़ा अनुगुल सुंदरगढ़ सोनपुर कलाहांडी कंधमाल और कोरापुट को येलो वार्निंग जारी करिछि विभाग ए राज्य में बर्तमान कौन पानीपाग नियामक सक्रिय न रही बेले आसंता 7 दिन जाए पाग शुखला रही बोली आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पूर्वानुमान किंतु सेपटे आसूची 15 तारिख में पुणी एक लघुचाप एने अंतर्जातीय पानीपाग विज्ञानी जासन निकोलसन पूर्वानुमान एपटे पानीपाग केन्द्र निर्देशिका मनोरमा महांती कहते कोल्ड वेव सहित घन कुहुड़ीर प्रभाव देखा मिल आसंता 24 घंटा सुंदरगढ़ कंधमाल झारसुगुड़ा में घन कुहुड़ी दृश्यमान होगा नहीं येलो वार्निंग जारी करिछि विभाग अन्यपटे गत 24 घंटे 10 सहर सर्वनिम्न तापमात्रा 10 डिग्री तले रही जी उदयगिरी में सर्वनिम्न तापमात्रा 4.8 डिग्री रही बेले सिमिलीगुड़ा में 6.2 डिग्री फुलबाणी में 6.8 चिपिलिमा 7.3 राउरकेला 7.6 दारिंगबाड़ी और झारसुगुड़ा में 8 डिग्री अनुगुल और भवानीपाटना में 9 डिग्री और किरई में 9.3 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड कर भुवनेश्वर में 13.7 और कटक में 12.6 डिग्री तापमात्रा रही विभाग पक्षर सूचना दी जाइए एपटे आसव महाभूकंप 98 फुट उच्चरू उठिब सुनामी लहर 6 लाख लोकों प्राणहानि घटव सरकार जारी कले अलर्ट भयंकर भूमिकंप में भुशुड़ी पड़ी जापान गतकाली होक्काइडोर दक्षिण में आओमोरीर पूर्व उपकूल में 7.5 तीव्रतार एक भूमिकंप आसीथिला जहाँफल बहुत क्षति होता ए 34 जन आहत होते और रास्ता एवं कोठा उपरे सीमित प्रभाव पड़ा तथापि यह भूमिकंप पर जापान पानीपाग संस्था एक विरल महाभूमिकंप परामर्श जारी करिछि महाभूकंप सतर्कता रिपोर्ट अनुसार जापान पानीपाग संस्था JMA कही आसंता सप्ताह 8 रु अधिक तीव्रतार एक शक्तिशाली भूमिकंप होबार संभावना अधिक उपकूलवर्ती अंचल रहुथिबा बासिंदा मानक सतर्क रहिबा जरूरीकालीन किट प्रस्तुत करने और आवश्यक हेले तुरंत स्थानांतर करने को अनुरोध कर उत्तर जापान कहीं अधिक विपद अच्छी JMA कही सोमवार भूमिकंप होक्काइडो सानरिकु उपकूल में भूकंप विपद को वृद्धि कर प्रशांत महासागर प्लेट जापान तल दे गति करे एवं जापान ट्रेंच एवं चिशिमा ट्रेंच सृष्टि करे यही क्षेत्र देशर अनेक ऐतिहासिक भूमिकंप दायी भूकंप पर्यवेक्षण विशेषज्ञ मैंने कहते 2011 विनाशकारी भूमिकंप एवं सुनामी यही जापान ट्रेंचर गतिविधि जो होता एक बड़ भूकंपर आशंका कहीं अच्छी JMA रिपोर्ट कर 2011 9.0 तीव्रतार भूमिकंप होबार मात्र 2 दिन पूर्व से अंचल 7.3 तीव्रतार भूमिकंप होता जहाँ यह सप्ताह देखा परी समान प्रकार भूमिकंप देखा 2011 आसीथिबा सुनामी जहाँ किसी अंचल 15 मिनिट जहाँकि 50 फुट पर्यंत पहुंची इवाटे मियागी एवं फुकुशिमा उपकूलवर्ती संप्रदाय को ध्वंस करथिला एवं फुकुशिमा डाइची परमाणु केन्द्र को ध्वंस करथिला तेबे आगामी महाभूमिकंप किपरि हेबो जापान सरकारी समाचार एजेंसी अनुसार सरकारी चेतावनी देछि जे होक्काइडो सानरिको अंचल में आउ एक उपकूलवर्ती भूमिकंप 30 मिनिट जहाँकि 98 फुट उच्च सुनामी सृष्टि करें जो 1,69,000 लोकों मृत्यु हो पाए 2,20,000 संरचना नष्ट हो पाए और प्राय 31 ट्रिलियन येन 198 बिलियन डॉलर आर्थिक क्षति हो पाए जदि शीत दिने एपरी विपर्यय घटे तेबे 42,000 पर्यंत लोक हाइपोथर्मिया पीड़ित हो पारती।